अस्सलामुअलैकुम गाइस। आज हम बनाएंगे पोटैटो बोल जिसमें मैंने लिया ब्लैक पेपर, नमक और साथ में धनिया और 2 स्पून कॉर्नफ्लावर। गाइस आप लोगों ने कॉर्नफ्लावर ज़्यादा डालने क्योंकि मेरी पोटैटो बोल ना टूट गए थे, पता नहीं क्यों। फिर मैंने अपने हाथों में ऑयल लगाया और साथ में प्यारी प्यारी सी गोल गोल सी बोलें बनाई। और गाइस ये देखो कितना प्यारा लग रहा है ना। और फिर हमने जल्दी जल्दी इसे फ्राई किया और ये टूट गई थी, मुझे बहुत दुख हुआ, पर अच्छी इतनी बनी थी। आप लोग मेरा रिएक्शन चेक कर सकते हैं और लाइक करें प्लीज़, मुझे सपोर्ट करना है। फिर अच्छे अच्छे ब्लॉग आएंगे। बाय।